So hello guys, today I'm going to show you how to fix your mic glitch. So आपको बेसिकली ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपके मोबाइल के सेटिंग में जाना है और बस सेटिंग में आप गए। देन आपको यहाँ पे सर्च कर रखा है, आपको क्या करना है, DNS लिखना है, प्राइवेट DNS। तो आपको बस DNS लिखना है। देन प्राइवेट DNS आएगा उस पर, और DNS प्रोवाइडर होस्टनेम पे जाना है एंड dns.google लिखना है। उसके बाद आपको पबजी में वापस आ जाना है एंड जब जैसे ही आप पबजी में वापस आएंगे तो आप चेक कर सकते हैं माइक भी वर्क करेगा, और जो डाउनलोड हो रहा है आपका जो जो रिसोर्सेस है, मैप्स हैं, वो भी डाउनलोड होंगे पहले की तरह। और ये रहा। हेलो। हेलो। आवाज आ रही है? हाँ, आ रही है, आ रही है।